और हम लोगों की मेहनत खराब होने वाली है भाई। देखो पूरा चारों तरफ गेहूं गेहूं बोया हुआ है। अभी कुछ लोगों का राबा कटाई नहीं हुआ है, पूरा गेहूं चारों तरफ है, देख सकते हो। और इस तरह बारिश होगी तो क्या होगा भाई, बताओ। और मतलब ऐसा टाइम पे बारिश हो रहा है कि अभी सब पूरा कटाई बाकी है। और आगे पीछे भी हो सकता था, लेकिन टाइम भगवान को पता रहता है। इसी टाइम पे पानी गिरते हैं जब कुछ किसानों का नुकसान होने वाला रहता है भाई। इतना हम लोग मेहनत किए, गेहूं देखो इस तरह है, और अगर पानी गिर देगा तो फिर क्या हाल होगा भाई।